गीता में साफ शब्दों में लिखा है, निराश मत होना, कमजोर तेरा वक्त है तू नहीं। ये संसार जरूरत के नियम पर चलता है। सर्दियों में जिस सूरज का इंतजार होता है, उसी सूरज का गर्मियों में तिरस्कार भी होता है। आपकी कीमत तब तक होगी जब तक आपकी जरूरत है। तालाब एक ही है, उसी तालाब में हंस मोती चुनता है और बगुला मछली। सोच सोच का फर्क होता है, आपकी सोच ही आपको बड़ा बनाती है। यदि हम गुलाब की तरह खिलना चाहते हो तो कांटों के साथ तालमेल की कला सीखनी होगी। मेरे गुरु कहते हैं, मत सोच कि तेरा सपना क्यों पूरा नहीं होता। हिम्मत वालों का इरादा कभी अधूरा नहीं होता। जिस इंसान के कर्म अच्छे होते हैं, उसके जीवन में कभी अंधेरा नहीं होता। वक्त के भी अजीब किस्से हैं, किसी का कटता नहीं और किसी के पास होता नहीं। वक्त दिखाई नहीं देता पर बहुत कुछ दिखा देता है। अपनापन तो हर कोई दिखाता है पर अपना कौन है ये वक्त दिखाता है। मुझसे दोस्त नहीं बदले जाते चाहे लाख दूरी होने पर। लोगों के भगवान बदल जाते हैं एक मुराद न पूरी होने पर। मैंने कहा खुदा से, क्या खूबसूरत दोस्त मिले हैं, क्या खूबसूरत मैंने किस्मत पाई है। खुदा ने कहा हंसकर, संभाल कर रखना पगले, ये मेरी पसंद है जो तेरे हिस्से में आई है। संसार में केवल मनुष्य ही एकमात्र ऐसा प्राणी है जिसे ईश्वर ने हंसने का गुण दिया है। इसे खोइए मत, इंसान तो हर घर में पैदा होती है, बस इंसानियत कहीं कहीं जन्म लेती है। कौवा किसी का धन नहीं चुराता फिर भी लोगों को वह प्रिय नहीं है। कोयल किसी को धन नहीं देती फिर भी लोगों को वह प्रिय है। फर्क सिर्फ मीठी बोली का है जिससे सब अपने बन जाते हैं। एक व्यक्ति ने एक फकीर से पूछा, उत्सव मनाने का बेहतरीन दिन कौन सा है। फकीर ने प्यार से कहा, मौत से एक दिन पहले। व्यक्ति, मौत का तो कोई वक्त नहीं। फकीर ने मुस्कुराते हुए कहा, तो जिंदगी का हर दिन आखिरी समझो और जीने का आनंद लो। ताश का जोकर और अपनों की ठोकर अक्सर बाजी घुमा देती है। अपनी सहनशीलता को बढ़ाइए, छोटी मोटी घटना से हताश मत होइए। जो चंदन घिस जाता है वह भगवान के मस्तक पर लगाया जाता है, और जो नहीं घिसता वह तो सिर्फ जलाने के काम आता है। अगर आपको यह चैनल पसंद आए तो इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें व शेयर करें, ताकि मैं आपके लिए नए नए ज्ञानवर्धक वीडियोस हमेशा लाता रहूं। आप अपने सुझाव नीचे दिए गए ईमेल आईडी पर भी सेंड कर सकते हैं। धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो।